बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रहा था और आज मटन खाने का मन कर रहा था, तो आज हम दुकान से खसी का जो पाया होता है वो हम लेके आ चुके हैं। तो देखिए मटन रेसिपी कैसे बनाएं, तो शॉर्ट में आपको बताएंगे दोस्तों। तो प्लीज़ यार, अगर मेरे वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाए। और दोस्तों देख सकते हैं कि ये पाया है, और पाया को अच्छी तरह से हम झोल के साफ़ कर लिए हैं और अब इसको है सो एक बार अच्छा से धो देंगे। उसके बाद फिर इसको हम कटिंग करेंगे दोस्तों। तो देख सकते हैं हम यहाँ पे कटिंग करके रख लिए हैं। और दोस्तों पाया का खाने का मज़ा ही कुछ और होता है, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो देखिए यहाँ पे जो ये दिख रहा है वो तो बहुत ही टेस्टी लगता है यार खाने में। तो आज हम घर ही में ही बनाएंगे। तो दोस्तों प्लीज़ यार वीडियो को सब्सक्राइब कर दें और लाइक करें। और चलिए आगे और दिखाते हैं मटन बनाने का सबसे आसान तरीका। तो दोस्तों आज हम लोग का यहाँ खसी का पाया खाने से दोस्तों बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। जैसे कि अगर किसी का, तो जैसे कि देख सकते हैं मसाला को मिक्स कर लिए और कुकर में डाल दिए। कम से कम 10 से 12 सीटी लगने दें। उसके बाद ही जैसे चालू को देख सकते हैं कि मेरा बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा स्मेल अच्छा आ रहा है। वाह क्या लाजवाब है यार, वाह। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।